वेलकम टू गाइस चैनल। मैं जयंत प्रकार आपसे बात करना चाह रहा हूँ और मैंने आज फिर से एक वीडियो मंगाया है और जैसे हम कह सकते हैं कि अमेज़ॉन से मैंने मंगाया हुआ है जो काफ़ी डिमांड था कि मैं मंगाऊँ और इसे यूज़ भी करूँ। आप देख सकते हैं मुझे और मैंने देखिए ये प्रोडक्ट मंगाया है तो इसी तरह के आपको नए नए ब्लॉग मिलते रहेंगे और बराबर मिलते रहेंगे। देखते हैं क्या है तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने प्रोडक्ट मंगाया है। पल पल दिल के पास जुड़ी रहे तुझसे हर एक सांस सीने से तेरे सर को लगा के मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। नाम अपना नाम अपना ओ लिख दी तेरे ना जिंदड़ी जानिए बस रहना तेरे नाल बेजुरिए रहना तू पल पल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मंगाया है जेब्रॉनिक्स USB मल्टीपुल कीबोर्ड जो अमेज़ॉन से आया हुआ है। इसको मैं खासियत बता दूँ, ये बहुत ही अच्छी है, प्रोडक्ट क्वालिटी है। और मुझे प्राइम मेंबरशिप मैंने लिया हुआ तो उससे काफ़ी आसानी हुई है। इसे देख ओ लिख दी तेरे ना जिंदड़ी जानिए बस रहना तेरे नाल बेजुरिए रहना तू पल पल दिल के पास जुड़ी रहे तुझसे हर एक सांस सीने से तेरे तो चलिए देखता हूँ मैं इसे लैपटॉप से कनेक्ट करके ये चल रहा है कि नहीं। मेनली मैंने लैपटॉप के लिए मंगाया कीबोर्ड तो ये मैंने अभी जेब्रॉनिक्स का कीबोर्ड। ओ लिख दी तेरे ना जिंदड़ी जानिए बस रहना तेरे नाल बेजुरिए रहना तू पल पल दिल के पास जुड़ी रहे तुझसे देख सकते हैं मैंने सीने से तेरे सर को लगा के जैसे कि देख सकते हैं मैंने इसे लैपटॉप से कनेक्ट कर दिया है और अभी मैं इसका फंक्शन टेस्ट करूँगा। तो ये मैंने बेसिकली कनेक्ट कर दिया है और आप देख सकते हैं कि मैं इसमें टाइप कर रहा हूँ तो देखिए इसकी स्पीड कैसे काफ़ी स्मूथ चल रहा है। और काफ़ी अच्छी तरीके से चल रहा है तो मैं इसे आपको ज़रूर खरीदने की सलाह दूंगा। जेब्रॉनिक्स ये बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट है। थैंक यू।